अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स एवरीवन के लिए फिर से मैंने एक न्यू क्लास लेकर आया है और वो है मेरी YouTube चैनल पर जी हाँ आप सीखेंगे मुकम्मल सादा उर्दू में बिल्कुल इब्तिदा से लेकर प्रोफेशनल लेवल तक अगर आपका ख्वाब है कि आप घर बैठे एक वेब डेवलपर बने तो ये कोर्स स्पेशली आप लोगों के लिए है चले बगैर वक़्त ज़्यादा किए शुरू करते हैं स्टूडेंट सबसे पहले आप लोग की में यह क्वेश्चन पैदा होगी होती है की है वॉट इज डिपमेंट स्टूडेंट्स वेब डिवेलमेंट का मतलब होता है ऐसी विप विप ऐसी विप विप बनाना जो हम रोजमर्रा डेली लाइफ में यूज करते हैं जैसे की पैसबुक गूगल यूट्यूब या कोई भी ऑनलाइन शॉप हो विप डिवेलपमेंट को दो हिस्सों में स्टूडेंट डिस्ट्रीब्यूट हो गया है एक को हम प्रिंट एंड डेवलपमेंट कहते हैं और दूसरे को हम बैक इंड डेवलपमेंट कहते हैं राइट प्रिंट इंड डेवलपमेंट किया है एंड बैक इन डेवलपमेंट किया है व्हाट इज डेवलपमेंट डेवलपमेंट सबसे पहले development के ऊपर जो है हम बात करेंगे फिर तो इसके बाद आप लोगों के लिए बैक एंड डेवलपमेंट के बारे में जानकारी देता हूँ आप लोग के लिए राइट व्हाट इज प्रिंट एंड डेवलपमेंट स्टूडेंट्स वो हिस्सा जो हम अपने को में देखते हैं जिसको हम प्रिंट इंड डेवलपमेंट कहते हैं एग्जाम्पल देता हूँ वो लोगों के लिए वेबसाइट्स का डिजाइन बटन मेन्यूज पिक्चर्स यूजर्स के लिए जो कुछ भी नजर आता है इसके लिए हम इस्तेमाल करते हैं इसमें हम लैंग्वेजे इस्तेमाल करते हैं फ्रंट एंड डेवलपमेंट के जो स्किलेट एंड स्ट्रक्चर इसको हम कहते हैं वेबसाइट्स का जो मेन पेज लेट डिफाइन करता है इसका नाम है एच डी एम एल एच डी एम एल वेब का डांचा होता है HTML किया है HTML एक का लैंग्वेज है। ये हम वेबसाइट डिजाइन के लिए यूज करते हैं इसके अंदर जो है मसलन एच वन टैक्स है एच वन के अंदर जो है हम कोई भी टाइपिंग कर टाइपिंग करते हैं, तो वो मुझे जो है हेडिंग के बारे में जानकारी देता है या पैराग्राफ हम सेलेक्ट करते हैं पैराग्राफ के अंदर हम जो भी लिखते हैं वो मुझे पैराग्राफ देता है

इसके बाद है. क्या करता है इनके लिए कलर प्रोवाइड करता है अगर इस ढांचे पर जो है हम मसल लाते हैं तो इनसे जो है ढांचे का खूबसूरती बनती है इसको हम सीस कहते हैं और जब स्क्रिप्ट किया काम करता है जब स्क्रिप्ट सपोज अगर ह्यूमन का जो ब्रेन है ब्रेन जो है सारा ह्यूमन बॉडी कंट्रोल करता है हर एक पार्ट्स आई कौन सा काम करता है हैंड कैसा काम करता है पाव कैसा काम करता है माउथ कैसा काम करता है हर एक चीज के लिए अगर हम वेबसाइट बनाते हैं वेबसाइट का जो मेन ढांचा है वो स्टीएमएल है और वेबसाइट में जो है पिक्चर एड करना इनके लिए बटन एड करना और इन बटन के लिए कलर मार्जिन इनके लिए फैड प्रोवाइड करना और ये किसका काम काम है ये का काम है का अगर हम जो है बटन पर क्लिक करेंगे और मुझे जो है लॉग इन करना है बटन जो है जो वर्क परफॉर्म करता है मुझे इसको हम जावास्क्रिप्ट करते हैं क्योंकि जावास्क्रिप्ट जो है एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है ये बैकएंड बैकएंड ये फुल स्टैक डिवेल पर मुझे प्रोवाइड करता है क्योंकि यह हम बैकहेंड में भी यूज करते हैं

ये हम निकालेंगे और सिर्फ एक ढांचा हम रखते हैं तो इस ढांचे को हम कार कहते हैं नहीं इसको एक मेटालिक बॉडी कहते हैं और इसके अंदर जो है हम सीट्स लगाएंगे इनके लिए जो है टायर लगाएंगे जो डिजाइन इनके लिए हम कलर देते हैं ये कलर डिजाइन बनाना ये CSS का काम है और कार के अंदर जो इंजन होता है जिसके थ्रू वो चलता है इसको हम जावास्क्रिप्ट कहते हैं क्योंकि जावास्क्रिप्ट जो है एक मशीन है

करता है ये बैक एंड राइट जैसे डेटाबेस से डेटा निकालना यूजर को लॉग इन करवाना और सर्वर के साथ काम करना ये बैक एंड का काम है राइट बैक एंड के लिए जो है हम वेरियस टाइप ऑफ यूज करते हैं आप लोग के लिए मैं बाय एग्जांपल दो तीन बताता हूँ सारे लैंग्वेजेस से लेकिन आप लोग के लिए सिर्फ मैं एग्जांपल के लिए बताता हूँ फर्स्ट जो लैंग्वेज है स्टूडेंट इसका नाम है पी एच पी

ये इन लोगों के लिए है जो लोग जो है घर बैठे और ऑनलाइन कमाई करेंगे अपने वेबसाइट बनाएंगे फ्रीलांसिंग अपवर्क एंड फाइव पर काम करेंगे नौकरी के मौके नौकरी के लिए जो है हम अपॉर्चुनिटीज प्रोवाइड करेंगे अपने टाइम में जो हालात है इसमें जो है लोगों के लिए कोई काम नहीं मिलता और ये वेब डेवलपमेंट आप लोग जो है सीखेंगे मुझसे तो आप लोग जो है अदर लोगों के लिए खुद ही वर्क प्रोवाइड करेंगे और इनके लिए कम फायदा करेंगे आप मेरे साथ चलो और हमारा बात मान लो कमेंट्स के थ्रू जो है मुझे रिस्पॉन्स दो जो इस पर चीज पर आप लोगों का क्लियर नहीं होगा हर एक चीज के बारे में जो है डायरेक्ट कमेंट्स करो कमेंट्स के थ्रू जो है आप लोगों के लिए मैं रिस्पॉन्स दूंगा इनशाला राइट और सबसे बढ़कर आपका हुनर आपके साथ देगा हमेशा राइट और हम इस कोर्स में सीखेंगे क्या कौन कौन सी चीजें जो है हम इस कोर्स के अंदर सीखेंगे सबसे पहले जो है हम एस डी एम एल फ्रॉम जीरो तक जो है सीखेंगे एस डी एम एल सीखेंगे तो इसके बाद जो है आप लोग में सी एस एस शुरू करूंगा सी एस एस जो है इस थ्रू जो है हम वेबसाइट के लिए खूबसूरती प्रोवाइड करेंगे ये ब्यूटीफाई बनते हैं और इसके बाद आप लोग में जवाब स्क्रिप्ट लैंग्वेज शुरू करूंगा ये प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है इसके साथ जो है हम डायरेक्शन करेंगे कि वेबसाइट जो है रिस्पॉन्स किस तरीके से डिजाइन करेंगे मोबाइल फ्रेंडली वेबसाइट सिंपल प्रोजेक्ट और आखिर में मुकम्मल बनाएंगे आप लोगों के लिए वीडियो के एंड में जो पूरा कोर्स पूरा होता है तो इसके एंड में आप लोगों के लिए मैं दो प्रोजेक्ट भी बनाऊंगा एक वॉच का और दूसरा जो है आप लोगों के लिए मैं एक वेबसाइट डिजाइन करूंगा और डेटाबेस के साथ लिंक भी करूंगा हर एक चीज आप लोग जो है से सीख लो हर एक चीज जो है स्टेप बाई स्टेप सीखो और हमारे साथ रहे आप लोग के लिए स्टूडेंट से रिक्वेस्ट करता हूँ अगर आप जो है वाकई सीखना चाहते हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करे वीडियो को मुकम्मल देख देखा करें और कमेंट में जरूर बताइए की आप सीखने के लिए तैयार है आज के इस तारफी लेक्चर में हमने समझाया वेब डेवलपमेंट किया है फ्रंट एंड और बैक एंड किया है हम कोर्स में क्या सीखेंगे अगली वीडियो में इंशाल्लाह हम इस चेमेल का पहला सबक शुरू करेंगे जी हाँ हम लिखना लिकन, सीखेंगे हेलो वर्ड आपकी पहली वेबसाइट की लाइन मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए अल्लाह हाफिज और सीखते रहे गो वेस्ट थैंक यू सो मच ने गाइस आई है